हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं एक मिनी ड्रिल मशीन। इसे कैसे बनाते हैं इसकी पूरी डिटेल्स में इस वीडियो में दे रखी है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। नाउ लेट्स गेट स्टार्ट इट।
फ्रेंड्स अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे हो तो लाइक जरूर करना एंड कमेंट करना भी मत भूलना। नाउ इट इज टाइम टू से गुड बाय एंड सी यू माय नेक्स्ट वीडियो।